लाइक कर देना। ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नीचे बेल आइकन का बटन है, सब्सक्राइब को दबा लीजिए, घंटे को बजा लीजिए ताकि हमारी भी थोड़ी सी सपोर्ट हो जाती है। तो इसीलिए हम आपके लिए ऐसी और वीडियो लेकर आते रहें। तो नीचे सब्सक्राइब का बटन है, उसको लाजमी दबा के देना है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।